जरा आप इस शेर को देखिए। ये घटना है चिड़ियाघर की। आप लोग देख सकते हो कि शेर की हालत क्या हो गई है। इसको पूर्ण तरीके से खाना नहीं मिल रहा है जो इसका खाना है। आप देख सकते हो कि ये इंसान किस तरीके से शेर की पूंछ पकड़ के खींच रहा है। शेर में दम ही नहीं रही है। इस शेर के ऊपर कितनी सारी मक्खियां भी बैठी हैं, लेकिन शेर में बिल्कुल भी दम ही नहीं रही है। ये लोग खिलाते तो कुछ नहीं है, बस कमाई करते रहते हैं चिड़ियाघर वाले। अब जरा इस हाथी की हालत देखो कि आपको ये हाथी बिल्कुल नहीं लग रहा होगा, क्योंकि ये लोग कुछ इसको खिलाते ही नहीं है, सिर्फ ये लोग पैसा कमाते हैं बस। और मैं आप सबसे निवेदन करता हूँ कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें।